Hello, welcome to Arvind Singh Academy, and we are going to discuss today integration. We have already discussed part 1 to part 11, so this is part 12. I hope you have already watched part 1 to part 11 before watching part 12. So in this lecture we are going to discuss substitution, and we have already started this. Few lecture has been taken, and now we are going to discuss some more types. So type 8, we are going to discuss type 8. And what is this type? That if there is a function like dx upon a sine square x plus minus b, or like dx upon a cos square x plus minus b, or like dx upon a sin square x plus minus b cos square x plus minus c, of this type, any of this type, then what to do? To answer this question and this category of the question, we need to do that. For all these type of question where a, b, c are constant, a, b, c are constant, so we should multiply and divide numerator and denominator by sec square x. It means multiply numerator and denominator. So of course one of them is, if you multiply, other will be divide. So multiply numerator and denominator by sec square x. That is what. If you do like this, then all sine square x will be converted into, what will happen? Sine square x converted into tan square x by multiply, because say sin square x plus sec square x will be tan square x. Sec square x cos square x would be converted into 1. And if there is anywhere sin x cos x, then that will also convert in tan x, because sin x cos x into sec square x will be converted into tan x. So these three things will happen. These three things will happen if you multiply numerator and denominator by sine square x, and if there is any constant, then that constant will be multiplied by sec square x. Then what to do? Thereafter what to do? Then put tan x is equal to t. Tan x is equal to t, because more or less all the terms will convert in tan, form of tan. And if there is any constant, say k is constant, then k we converted is k sec square x, and that further can be written as k into 1 plus tan square x. So we can take it tan x is equal to 2. By doing this, what will happen? Derivative of tan square x will be sec square x dx is equal to dt, and for all tan related function can be converted in terms of t square. So remember, wherever there is a sine square, cos square, or like this, or even moreover, the function is like this, a sine square x plus minus b cos square x plus minus c sine x cos x, you know, plus minus d, even if this huge function is there, then also we can do the same process. Here any of the constant may be 0 or may not be 0. But in all those circumstances, this is the way to do. And what is this way? Way to do, think process, process to do. I can write here, process to do, right? So this is what process. And you remember, tan x is equal to t, sec square x dx is equal to dt. So finally, this type of result will come. Let us discuss some question, and then we will discuss what is happened. Integration is dx upon 4 plus cos square x. Till now we have no idea how to solve this type of question.
But now we learn and we will be able to solve it. What is the idea? That this is in pattern of the previous what we had discussed. So we need to multiply numerator and denominator by sec square x. So what will happen? This integrand will convert like sec square x dx, and this will be 4 sec square x, and cos square plus sec square would be 1. Now further we can write sec square x dx. This sec square along with constant can be converted in 1 plus tan square x, 1 plus tan square x plus 1. So finally that will convert in sec square x dx upon 4 tan square x plus 4, 4 plus 1, 5, 5 plus 4 tan square x. Now, as we had discussed that we need to put here tan x is equal to t. Tan x is equal to t. Now, if I put tan x is equal to t, then sec square x dx would be converted into dt. So, what I can write here? Dt upon 5 plus 4 t square, and that further can be previous what we have learned already, root 5 square plus 2 t whole square x square a square plus x square 1 by a tan inverse x by a, that is 2 t by root 5. But remember what to do, divide the coefficient of t, that is 2 here also. So finally that will come up here. What will come? The answer will come up like here. I need to write here 1 by 2 root 5 tan inverse 2 t is what? Nothing else but tan x. 2 tan x upon root 5 plus c, and that will be answer of this question. So some question of this category can be solved by using this, and definitely I hope that you will be able to solve such questions. And now let us consider the next question. Second question, I is equal to dx upon 2 minus sine square x. Now we have no idea that how to solve this question. So again, if you multiply by this sec square x in numerator and denominator, what will come? That will be sec square x plus 2 sec square x minus sine square into sec square h tan square x. We had discussed this. Now this sec square to be converted in tan square x. So this is 2 into 1 plus tan square x minus tan square x, right? So what will come? This will come sec square x dx, sec square x dx, and here it will be 2 plus 2 tan square x minus tan square x. So only 1 tan square x will left, and again as usual we need to put what? Put tan x is equal to t. So what will happen? Sec square x dx is equal to dt. So that will come up like dt upon 2 plus t square. So again I can write here dt upon root 2 square plus t square, isn't it? So again I can write 1 by a tan inverse t by root 2 plus c, right? So what will happen? That will come up here again 1 by root 2 tan inverse t, t means tan x, again tan x by root 2 plus c, and that will be answer of this question. So you got it? I hope you got it. Now the next question is, say the third type question is dx upon integration is equal to dx upon 3 sine square x plus cos square x or minus cos square x plus 3 or plus 2. Anything can be written, any constant, just I want to make the dissimilarity, and that is why I am writing this. Okay. So this type of question again you need to do multiply by sec square x.
So as usual, we will multiply by sec square x, and this will convert in 3 tan square x minus 1 cos square into sec square is 1, and 2 sec square x. 2 sec square x, sec square x. This sec square x can be converted in 1 plus tan square x. So that will come sec square x dx upon 3 tan square x minus 1 plus 2 plus 2 tan square x, because sec square x can be written as 1 plus tan square x. So finally this will come sec square x dx whole divided by 3 tan square x from here and 2 tan square x from there. 3 plus 2, 5 tan square x. So I can write here 5 tan square x, and plus 2 minus 1 is plus 1. So now go for the substitution, and substitution says that if I put tan x is equal to t, then sec square x dx is equal to dt. So I can write here dt upon 5 t square plus 1, and that would be dt upon under root 5 t whole square plus 1, a square plus x square, tan inverse x by a, 1 by root 5 coefficient of t to be divided, tan inverse root 5 t by 1. No need to write 1 divided by 1, that is the same thing. So what will be the finally answer? The answer will come here, 1 by root 5 tan inverse root 5 tan x plus c answer. So that would be the answer of this question. Okay. Now the next question is fourth question. If I would write here, fourth question is also like said. Here, if I do the question like dx upon sin square x minus 3 cos square x plus 4 sin x cos x d, like this. So what to do? To solve this integration, again what to do? We need to multiply by sec square x. So what will come? Sec square x dx, that will be tan square x minus 3 plus 4 tan x, right? So again, if I put tan x is equal to t, then that will come, put tan x is equal to t, then what will come? Sec square x dx is equal to dt, right? No need to write again and again, but still I am writing just to make you sure that you will be able to understand. This is dt upon t square plus 4t minus 3, that will come. And now we make it perfect square. So what is that? Because it is a quadratic form. So earlier we have learned that wherever there is a quadratic form, we will make it perfect square. So 4 ka half ka square plus karna hai or minus karna hai. T square plus 4t plus 4, humne plus kar diya aur 4 ko minus kar diya. To 4 plus karoge aur 4 minus karoge to kya mil jayega? Minus 7. To ye aa jayega pura ka pura jo function hai, wo kuch is tarah ka aa jayega. इसको अलग रखते हैं, ये आ जाएगा dt अपॉन t प्लस 2 का होल स्क्वायर माइनस रूट 7 का होल स्क्वायर x स्क्वायर माइनस a स्क्वायर. फिर फॉर्मूला आ जाएगा, क्या फॉर्मूला होगा? 1 by 2 a log x प्लस x माइनस a अपॉन x प्लस a प्लस c. ठीक है, ऐसा कुछ आ जाएगा. सो ये हो जाएगा 1 by 2 root 7 log क्या t का मतलब tan x. सो tan x plus 2 minus root 7 upon tan x plus 2 plus root 7 plus c, ये आंसर आ जाएगा. ठीक है, कुछ ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है. समझ आ रहा है? आई होप आपको समझ में आ रहा होगा और इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. जितनी बात हमने पहले बताई हुई है उसी सारी बातों का समावेश हो रहा है, और उन सारी बातों का समावेश करते हुए हम क्वेश्चन कर रहे हैं. अगला क्वेश्चन लेते हैं. ठीक है,
ये क्वेश्चन कुछ इस तरह का भी हो सकता है कि dx अपॉन 1 प्लस कॉस स्क्वायर एक्स माइनस 2 साइन स्क्वायर एक्स लाइक दिस, ये कांस्टेंट है, ये मे बी 4 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है कांस्टेंट, तो कांस्टेंट आपकी जो इच्छा वो लिख दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। तो आप ऐसा अगर करते हैं तो इस क्वेश्चन को भी ये हो गया ए साइन एक्स प्लस बी कॉस एक्स का होल स्क्वायर, ए साइन स्क्वायर एक्स प्लस बी कॉस स्क्वायर एक्स प्लस सी, सी की जगह पी है। तो ऐसे क्वेश्चन को भी आपको सेक स्क्वायर एक्स से मल्टीप्लाई और डिवाइड करना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स अपॉन 4 सेक स्क्वायर एक्स प्लस 1 माइनस 2 टेन स्क्वायर एक्स, राइट। सो इसको भी लिख सकते हैं सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स, यहाँ पे 4 प्लस 4 टेन स्क्वायर एक्स, क्योंकि सेक स्क्वायर एक्स को हम 1 प्लस टेन स्क्वायर एक्स लिख सकते हैं, प्लस 1 माइनस 2 टेन स्क्वायर एक्स, ये आ जाएगा। सो फाइनली ये हो गया कि आ गया ऊपर में सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स, और नीचे में आ गया 4 टेन स्क्वायर माइनस 2 टेन स्क्वायर 2 टेन स्क्वायर एक्स, और 4 प्लस 1 5 प्लस 5, ऐसा आ गया। तो हम अब इसको क्या करेंगे, जैसा कि पहले कर रहे थे वैसा ही करेंगे। क्या करेंगे, पुट टेन एक्स इज इक्वल टू टी, और सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी टी। तो यहाँ पे क्वेश्चन में आंसर ऐसे आ जाएगा कि ये हो जाएगा डी टी और ये हो जाएगा 2t² प्लस 5। इसको भी आप लिख सकते हो पहले की तरह अंडर रूट 2t का होल स्क्वायर प्लस अंडर रूट 5 का होल स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर के फॉर्म में आ गया। क्या होगा फॉर्मूला, 1 बाई ए टैन इनवर्स एक्स बाई ए, यानी अंडर रूट 2t/√5। लेकिन आप कभी भी नहीं भूलोगे, मुझे उम्मीद है, टी के कोफिशियंट से डिवाइड करना, और टी का कोफिशियंट क्या है, √2, तो √2 से डिवाइड कर देंगे, यानी फाइनली जो आंसर आएगा वो किस फॉर्म में आएगा, वो आ जाएगा 1/√10, √5 + √2 √10, 1/√10, और टेन इनवर्स √2, टी का मतलब टेन एक्स अपॉन √5 प्लस सी आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन जब ऐसे होंगे तो उनको ऐसे करना होगा। कई बार क्वेश्चन जो होता है वो होता है फोर्थ डिग्री का भी हो सकता है, और फोर्थ डिग्री का हो तो क्या करेंगे, ठीक है। बट पहले एक दो और सवाल करते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन कुछ इस तरह का हो, जैसे dx अपॉन dx अपॉन, या यहाँ पे लिख देता हूँ साइन एक्स कॉस एक्स dx अपॉन साइन टू द पावर 4x माइनस कॉस टू द पावर 4x, कुछ ऐसा, या प्लस कॉस टू द पावर 4x, कुछ भी लिख सकते हैं। अब इसको क्या करेंगे, इस पैटर्न को, साइन 4x प्लस कॉस 4x, इसको करने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। एक पहला मेथड बताते हैं, मेथड वन, व्हाट इज दैट, हम सेक 4 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिए, सेक 4 से, सेक 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो एक कॉस और एक सेक मिलके क्या हो जाएगा, 1, एक साइन और एक सेक मिलके क्या हो जाएगा, टेन एक्स, और एक सेक स्क्वायर एक्स बच जाएगा। हमने सेक 4 से मल्टीप्लाई किया ऊपर और नीचे, साइन किस में कन्वर्ट हो जाता है, टेन में, तो ये हो जाएगा टेन 4x, और कॉस 4x इंटू सेक 4x क्या हो जाएगा, 1। मतलब किया क्या है हमने, मल्टीप्लाई किया है, मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर बाई सेक एस का पावर 4x, डिनोमिनेटर बाई सेक टू दी पावर 4x। ध्यान समझिए एक बार फिर से, एक सेक 4 यहाँ पे था, एक कॉस सेक के साथ मिलके खत्म हो गया, बचा सेक के 3 पावर, जिसमें से एक साइन सेक मिल करके टेन हो गया, बचा सेक के 2 पावर जो यहाँ पे है। तो इस तरह से हम कर सकते हैं। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए कोई टेन स्क्वायर एक्स को टी पुट कर ले, फिर से हम पुट कर लेते हैं, अब इसमें टेन स्क्वायर एक्स को टी, तो क्या हो जाएगा, 2 tan x, और tan x का फिर डेरिवेटिव sec square x dx is equal to dt, यानी tan x sec square x dx के बदले
आप हाफ डी टी तो लिख ही सकते हो, हाफ डी टी लिख सकते हैं। और यहाँ पे टेन स्क्वायर एक्स को टी पुट किया है तो ये हो गया टी स्क्वायर प्लस वन, यानी हाफ ऑफ टेन इनवर्स टी प्लस सी आंसर। और हाफ क्या है, हाफ क्या है जी, यहाँ पे लिख दिया हाफ टेन इनवर्स, हाफ तो हाफ ही है, हाफ क्या है, और टी के बदले क्या है, टी है टेन स्क्वायर एक्स प्लस सी आंसर। ये भी एक फॉर्म है। दूसरा मेथड क्या हो सकता है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, जैसा कि मैंने कहा कि इसके दो मेथड हो सकते हैं, तो मेथड टू की बात करते हैं। कई सारे मेथड हो सकते हैं, दो ही क्यों, बहुत सारे हो सकते हैं, मेरे दिमाग में कम से कम अभी तीन चार आ रहे हैं। तो हम इसको लिख दिए ऊपर वाले को, साइन स्क्वायर एक्स को टी पुट कर लेते हैं। तो साइन स्क्वायर एक्स को टी पुट कर लूं अगर मैं, तो क्या होगा, ध्यान से देखिए, ये टू से डिवाइड और टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू साइन एक्स कॉस एक्स। नीचे हमने लिख दिया साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर, और इस कॉस फोर को लिख दिया वन माइनस साइन स्क्वायर एक्स का होल स्क्वायर, और हमने पुट कर लिया है साइन एक्स साइन स्क्वायर एक्स को टी। तो साइन स्क्वायर एक्स को टी पुट करने से क्या होगा, साइन स्क्वायर एक्स को टी पुट कर देंगे तो ये हो जाएगा टू साइन एक्स कॉस एक्स डी एक्स इज इक्वल टू डी टी, यानी ये पूरा चीज जो होगा वो डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा, और ये हो जाएगा हाफ डी टी अपॉन टी स्क्वायर प्लस वन माइनस टी का होल स्क्वायर। ठीक है, सो ये कन्वर्ट हो जाएगा, आप थोड़ा साफ साफ लिखे तो ये देखिए, ये कन्वर्ट हो जाएगा, फिर से थोड़ा साफ साफ लिख देता हूँ, ये देखिए ये हो जाएगा वन बाई टू, और ये डी टी अपॉन टी स्क्वायर प्लस वन माइनस टी का होल स्क्वायर। तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टू डी टी अपॉन टी स्क्वायर, यहां से मिलेगा, यहां से मिलेगा, तो टू टी स्क्वायर, यहां से मिलेगा माइनस टू टी प्लस वन। अब इसको फिर टू को कॉमन ले सकते हैं और परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, आगे फिर इसका सॉल्यूशन होगा और एक डिफरेंट फॉर्म में आंसर आएगा। इसका मतलब है कि मोर देन वन चॉइस के लिए आपको हमेशा तैयार होना चाहिए, वन बाई टू टी के कोफिशियंट के हाफ का स्क्वायर प्लस कर देंगे और टी के कोफिशियंट के हाफ का स्क्वायर माइनस कर देंगे, और आगे आप इसको फॉर्मूला लगा सकते हैं, आप खुद भी कर सकते हैं इसको। मुझे लगता नहीं कि अब इसमें आगे मुझे करने लायक मेरे करने लायक कुछ है, ठीक है ना, तो आप इसको आगे कर लीजिएगा कंटिन्यू। ठीक है, ओके। नाउ कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकते हैं जिसमें हमें ये सारी चीजें दी गई हो, लाइक इस तरह का क्वेश्चन कि dx अपॉन वन प्लस टू साइन एक्स कॉस एक्स। अब ये सवाल करना बड़ा मुश्किल काम है हमारे लिए कि वन प्लस साइन एक्स कॉस एक्स कैसे करें। अब जैसा कि हमने कहा कि साइन के फंक्शन हो भी और नहीं भी हो, आपको सेक स्क्वायर एक्स ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना चाहिए। तो आप अगर इसे सेक स्क्वायर एक्स ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्वेश्चन भी बन जाएगा। देखिए कैसे हम कर देते हैं, सेक स्क्वायर एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई, ये हो गया सेक स्क्वायर एक्स और ये हो गया टू टेन एक्स। अब सेक स्क्वायर एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, वन प्लस टेन स्क्वायर एक्स, तो ये हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स, ये हो गया वन प्लस टेन स्क्वायर एक्स, और यहाँ पे मिल गया टू टेन एक्स। इसका मतलब ये हो गया कि ये हो गया किसका, टेन एक्स को टी पुट कर दें तो सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स डी टी हो जाएगा, या ऊपर में सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स डी टी हो गया, और नीचे क्या है, टेन एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर है क्या, देखिए ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर। तो अब हम अगर इसमें टेन एक्स को टी पुट कर लूं, टेन एक्स को टी पुट कर लिया जाए तो सेक स्क्वायर एक्स डी एक्स इज इक्वल टू डी टी लिख सकते हैं, और ये जो इंटीग्रेंड है वो हो जाएगा कन्वर्ट हो जाएगा डी टी स्क्वायर डी टी अपॉन टी प्लस वन का होल स्क्वायर। नीचे वाले का वन बाई एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस वन बाई एक्स, यानी टी प्लस वन प्लस सी, यानी हो गया माइनस वन अपॉन टी का मतलब क्या, टी का मतलब टेन एक्स, टेन एक्स प्लस वन प्लस सी,
और क्वेश्चन का आंसर निकल आएगा। यानी ये टाइप में से कोई भी हो, आपको बस टाइप पहचानने की जरूरत है। और जैसे ही आप टाइप पहचानोगे कि या तो इस टाइप में से कौन सा है, ये वाला है, ये वाला है, ये वाला है, ये वाला है, इनमें से कोई भी हो, तो आप क्या कर सकते हो, आप सेक स्क्वायर एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर सकते हो। और जैसे ही आप सेक स्क्वायर एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, आपका पता चल जाएगा कि आपको टैन एक्स को टी पुट करना था, और टैन एक्स को टी पुट करने से हमारा सारा काम सॉल्व हो जाएगा, सारा काम आसान हो जाएगा, है ना, सारा काम आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन कर सकते हैं, और क्वेश्चन करने पे कहीं पे भी आ जाए तो हम ऐसे क्वेश्चन कर सकते हैं। इस क्वेश्चन को करने का और भी तरीका हो सकता था, मालूम क्या कर सकते हैं इसको, एक्चुअली एक और तरीके से कर देता हूं। सेवेंथ क्वेश्चन का अल्टरनेट मेथड, ये था क्वेश्चन हमारा डीएक्स अपॉन, क्या था क्वेश्चन, 1 + 2 sin x cos x। 1 को क्या हम लिख सकते हैं, 1 + 2 sin x cos x, 1 को cos² x + sin² x लिख दूं, और इसको 2 sin x cos x लिख दूं, तो कोई दिक्कत है नहीं, नहीं दिक्कत है ना। सो व्हाट विल हैपन कि ये हो जाएगा डीएक्स अपॉन cos x + sin x का होल स्क्वायर, cos x + sin x का होल स्क्वायर, है ना, इसको लिख सकते हैं cos x + sin x का होल स्क्वायर, राइट। यहां पे भी आपको देख करके यही लगेगा, इस क्वेश्चन में अल्टरनेट करेंगे तो चूंकि ये स्क्वायर के फॉर्म में ही है, उसी फॉर्म में है, तो आपको sec स्क्वायर x से मल्टीप्लाई करना ही पड़ेगा, और तभी आपका आंसर होगा। आप इसको करके ऊपर cos x + sin x लिख सकते हैं, और cos x - sin x लिख सकते हैं, लेकिन ऊपर में इसके लिए cos x का होना जरूरी है। तो फिर आपको वहां पे ऐसा कुछ नहीं है, तो आप यहाँ पे भी वही कह सकते हैं कि मल्टीप्लाई न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर बाय sec² x, और आप अगर आप sec² x से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा sec² x dx, और नीचे sec² x से मल्टीप्लाई कर रहे हैं मतलब स्क्वायर रूट के स्क्वायर के अंदर 6 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो ये हो जाएगा 1 + tan x का होल स्क्वायर। फिर यही हो गया कि ऊपर dt है, नीचे t² सीधे आंसर 1 + 1/tan x + c आप लिख सकते हैं। तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त आपको ध्यान में होना चाहिए कि हम क्या सब्स्टिट्यूट करें, और क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या आंसर आएगा, ठीक है। होपफुली आपको समझ में आ गया होगा ये सारी बातें जो हमने बताई है, और अगर ये सारी बातें आपको समझ में आ गई है तो आप थोड़ी और प्रैक्टिस करें, थोड़े से और क्वेश्चन करें इस तरह का, और जब भी इस पैटर्न का क्वेश्चन दिखाई दे तो कुछ नहीं सोचना है, सिर्फ यही सोचना है कि इसको sec² x से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करें और टेन एक्स को टी पुट करें, क्वेश्चन बड़े ही प्यार से निकल जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। होपफुली आपको ये बात समझ में आ गई होगी, भली बात ही, और आप इस तरह के प्रैक्टिस करते रहेंगे। थैंक यू, गॉड ब्लेस। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ नए टाइप के साथ और कुछ नए क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। आप हमारी चैनल को वॉच करते रहें, देखते रहें, इसी तरह से अपना प्यार बरसाते रहें। थैंक यू, थैंक यू।